ओके, आपका नाम? काकुल। कौन सी क्लास में पढ़ते हो? 9th। ओके, आप हमें ये बताइए भूकंप कैसे आते हैं? हमारी पृथ्वी के नीचे 7 तरह की प्लेट्स है जो लगातार घूमती रहती है। ऐसे में जब कभी ये प्लेट्स ज़्यादा टकरा जाती है तो उसे जॉन फॉल्ट लाइन कहा जाता है। यही नहीं, ज़्यादा दबाव बनने पर प्लेट्स टूटने लगती है और नीचे की एनर्जी को बाहर आने से खोजती है। पृथ्वी के नीचे की इस उथल पुथल का नतीजा ही भूकंप का रूप बन जाता है।